Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitta Ananda Sahoditam Sri Nanda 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 Bande Radhika Charuna Dayam Gopi Jano Samayuktam Binda Vanam Manuhar Vāñcha-kalpa-taru-vāśa-ke-pāsindu-vivacha Padhitānaṁ pāvane-bhavaiṣṇa-vibhyo namo-nama Mūkaṁ karoti-vāchālaṁ pangaṁ langhaiti-giraṁ Yat-ki-pātamahaṁ vandhi-paramānanda-mādhavaṁ Vṛndāvai-tulsi-dibvai-piyāvai-kesa-vasya Śrīna-bhakti-vade-devī-sattva-vattvai-namo-namo Narayana namaskritta naran jaiva narottama Devin swaraswati vyasam tato jayo mudire Sankirtane krishna katho upadeshe Gauriya patrasya prakasane cha Sadanurakta guru bhakti yukta Bhakti pramadaksha jagodvaranam Dhayam sadha paribhavagnam avishtadoham Tethaspadam sivavirañchanatam saranyam Vetatiham panatapalabhavadhipotam Bande mahapurushati charana ravindam Yadpadapallavanakachandamanichatayam Vishpurajitakimapikapovadushvadarasi Puruna-nurāgiru-sasāgiru-sāra-mūrti Sāra-dhika-mai-kada-kipāma-karoṣi Sri Krishna Chaitanya Prabhu-nitānanda Sri Adyaita-gadādhara-sivasadī Gaura-bhakta-binda Sri Krishna Chaitanya Prabhu-nitānanda Sri Adyaita-gadādhara-sivasadī Gaura Bhakta Binda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Ajanulambita Bhujo Kanuka Bodhato Sankirtanai kapitaro kamala yatakshu Vishambaro dijavaro yugadharma palo Bande jagat priyakaro karuna bhataro Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Vandito Dibha Rupam Bhuktin Cha Muktin Cha Dada Sinitam Bhavan Rupen Sada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushi Tavam Bhagam Narayano Priyamananga Madha Paharam Varanasi Purapati Bhajavishanatham Bhagi Sajusha Vadane Lakshmir Yasacha Vakshasi Yasyastide Sambhid Tvam Nishingamaham Bhaji Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare
labdhvasu labdhajano durlabhamatra manusham kathanchit abhyangam ayatnato anago padar bindam na bhajati asanmatir grihandh kupe patito yatha pasuhu labdhva jano durlabham atro manusham kathanchit abhyangam ayatnato anagha padar bindam na bhajati asanmatir grihandh kupe patito yatha pasu labdhva jano durlabham atro manusham kathanchit abhyangam ayatnato anagha padarvindam na bhajati asanamatir grihandakupe patito yatha pashu. Gauriya Goshtipati Sisilo Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Papa told that Jagadguru told that what is the difference between Chetan and Achetan? What is the basic difference between Chetan Vastu and Achetan Vastu? Achit Vastu, Achetan Vastu, Jara Vastu cannot take any initiative. Koi prayas pacheshta initiative nahi hai. Aur Achet Vastu, Achetan Vastu ka ज्ञान शक्ति विल पावर फ्री विल अनुभव शक्ति कुछ भी नहीं है. जड़ वस्तु का कुछ भी नहीं है किंतु चेतन वस्तु अच्छा बुरा सोच सकता है, इनिशिएटिव प्रचेष्टा प्रयास प्रचेष्टा कर सकता है. अगर आदमी मानव शरीर पकड़ने का बाद मानव शरीर प्राप्त करने का बाद अगर कुछ नहीं किया तो इसका परिणति क्या है? लब्धा जनो दुर्लभम अत्र मानुषम, ये मनुष्य जो प्राप्त किया सुदुर्लभ, कोई प्रयास प्रचेष्टा अगर ना करे तत्व ज्ञान प्राप्त करने का तो क्या हालत है? भगवान का चरणारविंद का भजन ना करने, भजन अगर ना करे और गृहांध कूपे अंधकूप गृहे पड़े रहे, चुपचाप भोगते रहे, एंजॉयमेंट करते रहे तो क्या हालत है? वास्तव ये है कि संगमः खलु साधुनाम उभयेषां च सन्मतः यत् संभाषण संप्रश्न सर्वेषां वितनोति सम. साधु संग छोड़ के कोई रास्ता है ही नहीं. संगमः खलु निश्चित रूप में साधु संगो, संगमः खलु साधुनाम उभयेषां सन्मतः, इसमें जो साधु संग करता है और जो साधु अपना ऊंचा संग दे रहा है दोनों का ही फायदा. संगमः खलु साधुनाम उभयेषां च सन्मतः, इसमें जो लोग सुनेगा, ये सब अपराकृत जगत का विषय, जत संभाषणा जो साधु के साथ प्रश्न करे उत्तर करे, सबका सब जगत का लिए मंगल. जैसे श्रील परीक्षित महाराज को प्रशंसा करते हुए श्रील परमहंस गुरुदेव सुखदेव गोस्वामी जी ने बताए, प्रशंसा करते ही आपका प्रश्न जो है बड़ा अनोखा प्रश्न है. बरियाने शोते प्रश्न कितो लोक हित निपह आत्मविद आत्मविद सन्मतः पुंसाम स्वतव्याधिशु जपरः. श्री सुखदेव गोस्वामी जी ने बताए, हे राजन बरियाने सकते प्रश्न,
कितो राज हितो निभा। पूरा तमाम जगत का मंगल के लिए आपने ये प्रश्न किया है, इसमें तमाम जगत का मंगल होने वाला है। बरियाने सोते प्रश्न कितो लोक हितो निभा आत्मविद सन्मता। तमाम आत्मविद जो है आत्मतत्वविद ये लोग का अनुमोदन है, यही प्रश्न होनी चाहिए। प्रश्न अगर है तो ऐसा ही प्रश्न होनी चाहिए। आत्मविद सन्मता पुंसम श्रोतव्यादिशु स्रप श्रोतव्या आदिशु मिन श्रोतव्यादिशु मिन श्रवण करे कीर्तन करे श्रोतव्या जितना सारे हैं ये सबसे ऊपर है। ऐसा करके प्रशंसा किया। अब हमारा इधर ये प्रश्न आता है कि आम आदमी क्या अपराकृत जगत का बातें कह सकता है? आम आदमी भक्तिमन ठाकुर जी ने कहा कि देखो वैकुंठ जगतेर कथा केहो ही बोलते पारे ना। अप्राकृत जगतेर वैकुंठ जगतेर व्यक्ति छोड़ के कोई आम आदमी वैकुंठ जगत का वार्ता बोल नहीं सकता, संभव नहीं। आम आदमी अप्राकृत का जगत अप्राकृत जगत का जो मैसेज है ये भी कभी बोल नहीं सकता। और पर जगत से अप्राकृत जगत से आया हुआ जो महापुरुष है, अप्राकृत जगत से आया हुआ जो संत महात्मा है वास्तव, यही पर जगत का बात कह सकता है सही ढंग से। अप्राकृत जगत का बात अप्राकृत व्यक्ति कहे, जैसे भागवत जी महापुराण का कथा भागवत महाभागवत कह सके, भागवत नहीं होने से भागवत का भागवत नहीं होने से स्वयं भागवत नहीं होने से अपराकृत जगत का भागवत कथा कह नहीं सकता। ग्रंथ भागवत भक्त भागवत है। सो पर जगत से आए हुए व्यक्ति जो है मैसेंजर है अपराकृत जगत का ही कह सकता है। यही जगत का कोई जड़ व्यक्ति अपराकृत जगत का कोई विषय कह नहीं सकता, संभव नहीं है। और पर जगत से आए हुए कोई महापुरुष का मुखारविंद से भागवत कथा सुनने का अगर सौभाग्य मिले तो जीवों का बद्ध जीवों का वैकुंठ जगत का बारे में जानकारी प्राप्त हो सकती। वैकुंठ जगत का जो इन्फॉर्मेशन ये आ सकता है। ये जगत का जो विचार प्रणाली है, जैसे हमने पहले बोला भक्तिमन ठाकुर जी ने लिखा साधु संगेर प्रणाली विचार साधु जनो संगो, बहुत सारे आर्टिकल बहुत अच्छा अच्छा एकदम सुंदर। ये सब सुनने से जितना सारे बोका आदमी है समाज का दिमाग थोड़ा ठिकाना पे लग जाए। ये जगत का इस जगत का जो विचार प्रणाली है, विचार प्रणाली और ये विचार प्रणाली को सामने रखते हुए पर जगत का वस्तु अपराकृत जगत का जो मैसेज वो ग्रहण करना संभव नहीं। पर जगत का विषय ग्रहण करने का यही नियम है, इसका ओरल रिसेप्शन अर्थात अपराकृत जगत का शब्द ब्रह्म को ग्रहण करने का ताकत है कि नहीं, ये सबसे बड़ा चीज है। जैसे दूरदर्शन से आपका जो मैसेज सब तरंग जो है वेव, उसको पकड़ने के लिए एंटेना चाहिए, नहीं तो पकड़ा नहीं जाएगा। ऐसा ही है
अप्रागी जगत का शब्द ब्रह्म पकड़ने के लिए एप्रोप्रिएट जो टावर एंटेना एक्सेट्रा ये सब जरूरी है। अप्रागी जगत का शब्दों पकड़ने का क्षमता होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि अप्रागी जगत की कथा होते रहे और हम समझ गए, ऐसा नहीं। इसका मिनिमम क्वालिफिकेशन है। इस बारे में प्रभुपाद जी कहते थे, कोई भक्त अगर चैतन्य नाट में इधर उधर बहुत सारे भक्तों रहते थे छोटे छोटे तब की जमाने में, अभी तो कोई आना ही नहीं चाहता, अप्रागी भजन में आना ही नहीं चाहता कोई। और कोई अगर सीनियर डिवोटी कहे प्रभुपाद ये लोग बहुत दिन से सेवा को उसको थोड़ा अप्रागी जगत का थोड़ा कथा सुनाया जाए, वो कीर्तन करते हैं सब करते हैं, प्रभुपाद कहते सुनो अभी नहीं, इसका जो श्रवण इंद्रियो है श्रवणंदियो इसको थोड़ा मैच्योरिटी स्टेज में आने दो। बांग्ला में कहते थे ये एर अप्राकृत शब्द ग्रहण क्षमता आगे तैयारी हो, एर ग्रहण क्षमता तैयारी हो, अथा अप्रागी जगत का शब्द ग्रहण करने का इसका जो ओरल रिसेप्शन एर कांटा तैयारी हो। बांग्ला में कहते थे इसका कांटा तैयारी हो, इसका कान तैयारी होने दो, मतलब इसका श्रवण का जो पावर है वो कीर्तन करते रहे थोड़ा थोड़ा सेवा करते रहे वो तैयारी होने दो। तो कोई कोई आदमी चैलेंज करके करते हैं, महाराज आप अगर समझा सकोगे तो हम समझ जाएंगे। हम बोले ऐसा बात नहीं है, ठाकुर जी का कृपा से अगर हम समझा भी सके फिर भी नहीं आप समझोगे, बड़े ऐसा कैसे हो सकता, ऐसा हो सकता। यहाँ तक जड़ जगत का विषय भी कोई भी टॉपिक्स कोई भी विषय आप श्रवण करना चाहो तो उसी विषय श्रवण करने के लिए आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन चाहिए। बोले कैसे, इतना बुड़बक है, इतना बुद्धि कम है, हमने सुनो हम आपको अप्लाइड फिजिक्स के बारे में बोलते चलेंगे, आप समझोगे? बोलो ना हम समझोगे ना कैसे समझोगे। तो अप्लाइड फिजिक्स सुनने के लिए आपको मिनिमम क्वालिफिकेशन जरूरी है, अप्लाइड मैथमेटिक्स या तो कोई भी चीज़ सुनने जाओ तो उसका पहले आपका बैकग्राउंड है कि नहीं, कोई भी चीज़ चाहे ज्ञान विज्ञान हो साहित्य तो हो कुछ हो, आपका पहले का मैच्योरिटी कहाँ तक है इसका ऊपर बेस करके जो आप सुनोगे वो आप पकड़ सकोगे कि नहीं सकोगे ये डिपेंड कर रहा है, नहीं तो होता ही नहीं। लैंग्वेज भी फैक्टर है, हम बोलते चले गए बांग्ला में, अब कोई अंग्रेजी बोलने वाला है तो समझेगा नहीं, हिंदी बोलने में समझेगा। तो चारों ओर से समझने के लिए सर्टेन कंडीशंस जरूर है, जैसे बांग्ला बोलने से बांग्ला भाषा उसको समझना चाहिए, उसके बाद जो टॉपिक्स हम कहे उसका पीछे ये राज है कि उसका बैकग्राउंड कहाँ तक है हम जिस टॉपिक में बताएं। तो ये सब तर्क का बात नहीं, मान आदमी तो तर्क करते रहते हैं, सिर्फ तर्क जानता है कुछ नहीं जानता। तो प्रभुपाद कहते थे इसका ओरल रिसेप्शन काम तैयारी हो, अप्रागी जगत का शब्द ब्रह्मों को कैच करने के लिए शरणागति का जरूरी है, कम टू द पॉइंट, पक्का शरणागति का जरूरी है। और शरणागति होने के बाद गुरु जी का सेवा, किसका चरण में शरणागति हुआ, कोई चोर चिट्टा का शरण में बस हो गया आपका छुट्टी। शरणागति किसका चरण में हुआ, वास्तव कोई साधु का चरण में, दिव्य ज्ञान दाता कोई महापुरुष का चरण में। उसका बाद ये प्रश्न आता है शरणागति हो गया आपका बाद आप सेवा करते चलो और गुरु जी भी आपको अप्रागृत जगत का कथा बोलते रहे, और जब आप गुरु जी का पूर्ण कृपा को प्राप्त हो गए
कृपा प्राप्त होने के साथ साथ अप्रागी जगत का जो शब्द ब्रह्म जो है उसको हजम करने का, मतलब इतना दिन तो सुना है, सुनने का बाद जो एक्सेप्ट किया, एक्सेप्ट करने का उसका डाइजेशन क्षमता, उसको अनुभव में लाना, ये सबसे बड़ा बहुत सारे चीज है। ऐसा बहुत सारे चीज है। और चैतन्य चरितमृत में चैतन्य महाप्रभु ऐसा बताए, कृष्ण यदि कृपा करें कोनो भाग्यवाने, कृष्ण यदि कृपा करें कोनो भाग्यवाने गुरु अंतर्जामी रूपे सिखाए अपने। कृष्ण अगर किसी को कृपा करना चाहे तो गुरु अंतर्यामी रूप से सिखाते रहते हैं, इसके लिए तो कोई अपरागी जगत का बात हर आदमी सुन नहीं सकते, सुनने के बाद भी पकड़ नहीं सकते, पकड़ने के बाद भी हजम नहीं कर सकते, बहुत सारे हैं। तो हमारा गुरु वैष्णव का कृपा से, गुरु वैष्णव के कृपा के द्वारा अपराकी जगत का जो गीतोपनिषद भगवान का श्री श्री भगवान का भगवान श्री कृष्ण जी का श्री श्री मुखारविंद से पिघला हुआ जो वाणी है ये सुनते आए हैं। और सुनते सुनते काल आपको याद है काल कहाँ तक चर्चा हो पाया था, काल जो चर्चा हो पाया था संन्यासस्तु महाबाहो दुःखम आप्तुम अयोगतः योग युक्तो मुनिर ब्रह्मो न अचिरेन अधिगच्छति। न अचिरेन मने न चिरेन सॉरी न चिरेन अधिगच्छति मिन्द मतलब अचिरेन शीघ्र, न चिरन चिर मने दीर्घ, न चिरन दीर्घ नाति दीर्घेन कालेन, ये हो गया माने। तो ऐसा है हे महाबाहो, भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं कि देखो संसार आश्रम सब छोड़ के सर्वकर्म त्याग करने से ही सन्यासी हो जाता है, ऐसा कोई बात नहीं। सन्यास का जो गुप्त रहस्य है हमने देखे हैं महाराज, संसार में कितना बड़ा बड़ा आदमी, कितना पहुंचा हुआ आदमी संसार में है और सन्यास का बाप है, सन्यास तो कुछ भी नहीं, सन्यास का बाप है, अरे बाप रे बाप कितना क्षमता है। और हम लोग अभिमान करते हैं हम सन्यास है, हम बाबा है, क्या है बाबा है, हैं? यहां तक कि देखो सर्वम वट्टजाज जिसको बोला गया साक्षात बृहस्पति, महाप्रभु जी ने बताया, हमने नहीं बताया, महाप्रभु बोलते आप साक्षात बृहस्पति हो देवगुरु, और बृहस्पति होने के नाते इसका तो तमाम शास्त्र तो मुखस्थ है, तमाम शास्त्र जानकारी है, बाप रे बाप इतना पावरफुल है तो गृहस्थी लेकिन होने से भी क्या है, इतना पावर है, अरे बाप रे बाप मायावादी है, मायावादी है, मायावादी है। और मायावादी को तो स्वाभाविक वैराग्य नहीं है, आर्टिफिशियल वैराग्य है। हरिद्वार में कथा हुआ था, हम गए बाबा बीच बीच में ऐसे ऐसे रास्ते में साधु मिल जाता था, बाप रे ऐसे बाहर में तपस्या करते रहते लेकिन अभिमान है पक्का। वो जो त्याग है ये तो भक्ति राज्य में ही होता है, भगवत पित्वार्थे त्याग, भगवत पित्वार्थे त्याग, भगवान का खुशी के लिए, भगवान का सेवा के लिए तमाम जड़ जगत का जो भोगने वाला वस्तु है इसमें से हम अपने को हटा लिया, ये स्वाभाविक है। लेकिन उसका वैराग्य स्वाभाविक नहीं है, वो तो दिखावा है, वैराग्य है। जो भी है सर्वम वट्टजाज को देखो, ये तो गृहस्थी है लेकिन लिखा हुआ है चैतन्य चरितमृत में जे ये सन्यासियों का भी गुरु। अच्छा, ये पूरा सन्यासियों को भी बुद्धि देते थे, इतना पावरफुल है। और चैतन्य चरितमृत में है, विचार करके देखना, ये
गोपीनाथ आचार्य जी का साथ चर्चा चल रहा है और गोपीनाथ आचार्य जी कह रहे हैं गोपीनाथ आचार्य उसका बनुई है, बनुई उसको कह रहे हैं कि ये तो कम उम्र का लड़का है, ये जो है नवीन सन्यासी तो उम्र ज़्यादा नहीं है, इतना सुंदर देखने में ये तो सन्यास कैसे रखा करे, ये तो इसको इसको अपराकी ये तो इसको एक काम करे, इसको हम वेदांत तो श्रवण कराएंगे, अद्वैत मार्ग में वैराग्य मार्ग में इसको प्रविष्ट कराएं, प्रवेश कराएंगे। गोपीनाथ आचार्य जो दुखी हो गए, अरे आप बड़ा अभिमानी हो हैं, आप जानते नहीं हो कौन है, कौन है, अरे ये भगवान है, भगवान है, कैसा प्रमाण है भगवान है, ऐसे कर तर्क उठाए। अब पहले बोलते रह गए पापा, वो बोलते रह गए कि ये तो इसका तो ये तो सन्यासी लिया है भारती से, केशव भारती से, तो ये मध्यम सन्यासी है, और अगर कहे तो पुनर्जोगी पुनर्जोगी कहे तो भाई जोगपट्ट दिया कुछ पद्धति है, हैं उत्तम संप्रदाय में हम लाएंगे। वो अगर राजी है, ये नवीन सन्यासी अगर राजी है तो हम क्या करेंगे, इसको जोगपट्ट दे के फिर दूसरा ऊंचा संप्रदाय में लाएंगे, पूरी भारती ऐसा संप्रदाय है उसका, हैं ऐसा। गोपीनाथ आचार्य जो कहते रह गए, क्या कह रहे हो आप जानते हो इसके संप्रदाय का कोई अपेक्षा ही नहीं है, साक्षात भगवान है, ऐसा करके समझा। तो मेरा कहने का मतलब है गोपीनाथ आचार्य जो भक्त प्रवर बड़ा ऊंचा भक्त है और महाप्रभु का गण, और गोपीनाथ आचार्य जो का इतना प्रवचन वो भी सर्वम भट्टाचार्य जो का कानों में ठहर नहीं रहा, इतना पंडित है। हाँ, गोपीनाथ जो सहज सरल रूप से सारे कह रहे हैं शास्त्रों का ही बात 100% प्रमाण, लेकिन फिर भी मान नहीं रहे, बोले कोई अवतार फवतार नहीं है कलिकाल में, ना बेकार, कलिकाल में लीला अवतार नहीं है, अभिता अवतार नहीं है, ऐसा नहीं, लीला अवतार नहीं है, आप क्यों बहस कर रहे हो, ये बनुई है, तर्क वितर्क चलते रहते हैं। बाद में जब खिपा हो गया गोपीनाथ आचार्य जो बोला, तुम्हारा ऊपर जब कृपा हो पाएगा तभी आप समझोगे, उसका पहले तर्क ही करोगे, छोड़ो ये सब बात। कहने का मतलब है कि देखो इतना बड़ा वो मायावादी है, गृहस्थी है, फिर भी सन्यासियों को बुद्धि देते थे और संस्कार भी करते थे, इतना पावरफुल है, और उसका तमाम शास्त्र ज्ञान है, फिर भी कृपा नहीं है, इसलिए शास्त्रों का जो निचोड़ है ये समझ नहीं रहा है। तो तमाम शास्त्रों का ज्ञाता काल ये कह रहा था ना, क्या श्री चैतन्यमिदम विश्वम, जो चैतन्यम विश्व अचैतन्यमिदम विश्वम यदि चैतन्यमेश्वरम न विदु सर्वशास्त्र ही ब्रह्मन्ति ते जना, काल ये कह रहा था अचैतन्यमिदम विश्वम, ये विश्व पूरा अचेतन है, इसको अभी होश में नहीं है लोग, होश में होता तो इसमें कितना एक्टिव हो जाता भजन में, तत्परतेन निर्मलम ऋषिकेश सेवनम भक्ति, ये भक्ति करने में लग जाते, चेतनता नहीं है, वो बोलता है थोड़ा बहुत है ठीक है। तो प्रबोधानंद सरस्वती बात कह रहे हैं कितना बड़ा बात, ये पूर्ण तमाम विश्व अचेतन है, परम चेतन वस्तु चैतन्य चंद्र का साथ इसका कोई संबंध नहीं समझता, अचैतन्य मिदम विश्वम, ये विश्व पूरा अचेतन है, ये अगर यदि चैतन्य महाप्रभु परम चेतन वस्तु चैतन्य चंद्र को नहीं समझते हैं तो इसका सारा शास्त्रों मुखस्थ होने के बावजूद इसका कोई कीमत नहीं।
यूं समझ लो कि अनपढ़ है। अपरागित जगत का विषय में तो हम बोलेंगे अनपढ़ है, लिखा पढ़ा जानने से क्या है। भक्ति मंटो कह देते हैं बहुत पढ़ के लिख के बस, पढ़े लिखे लोके कृष्ण भक्ति लभी भारे, ताहा यदि ना हुई लो तो विद्याएं की करे। पढ़े लिखे वृंदावन दास तो कहा, पढ़ता है लिखता है क्या, अपराकित जगत का जो परम सत्य वस्तु को जानने के लिए। ये अगर नहीं हुआ तो पढ़ाई लिखाई क्या करे। पढ़े लिखे लोके कृष्ण भक्ति लभी भारे, ताहा यदि ना हुई लो विद्याएं की करे, विद्या के द्वारा क्या होगा है, क्या होगा। सो अचैतन्य मिदम विश्वम, यदि चैतन्य मिश्वरम न विदु सर्वशास्त्रज्ञोपि ही ब्रह्मन्ति ते जना। सर्वशास्त्रों की जानकारी कर लिया मुखस्थ, फिर भी इसको घूमना पड़े। 14 भवन भ्रमतहु 14 भवन, हाँ चलते रहो, चक्का काटते रहो, चक्कर काटते रहो। तो संन्यास जो है, संन्यास का जो कंसेप्शन है, संसार आश्रम को छोड़ के सारे क्रियाकर्म सर्वकर्म छोड़ के निकम्मा बन गया तो सन्यासी ये नहीं है, इसको सन्यासी नहीं बोला जाता है। संसार में रह के अगर राग देश काम को लोभ मोह मदमा सारे सर्व रूपी को जय प्राप्त करके निष्काम भाव के द्वारा भगवान का जो जगत चक्रो सृष्टि योग्यो चल रहा है, इसमें अगर थोड़ा योगदान करे तो ये सब खराबी क्या है, सबसे बड़ा ऊंचा चीज है, ये करे तो क्या खराबी है। काल भी कह रहा था प्रिय व्रतो मनोभूत प्रिय व्रतो जो है उसको ब्रह्मा जी स्वयं कहें, भयम प्रमत्तस्य वनेश्यो पिशाद यतः सास्ते सहसाट पत्न्या जितेन्द्रियस्व आत्मरतिर्बुधस्य संसार बंधन किम करोति अवध्याम, किम नु करोति अवध्याम। ब्रह्मा जी कह रहे हैं कि भयम प्रमत्तस्य वनेश्यो पिशाद, अगर जड़ इंद्रियो तमाम जड़ इंद्रियां ये सब को लेके मन जड़ मन को लेके आप जंगल में जाओगे सन्नाटा एकांत में, उसमें आपका जो इंद्रियां हैं आपका जो सर्व रिपु है आपको मुसीबत खड़ा कर देगा। भयम प्रमत्त से बने से जंगल में जाके भी आपका डर है, डर किस बात का, पतन होने का हर वक्त, क्योंकि सारे तमाम इंद्रियों जो हैं वो अपना वशीभूत नहीं है और सर्वरिपु आपको सता रहे हर वक्त, तो कहाँ जाओगे। जंगल में जाओगे तो आपका तो यही मन जाएगा ना, यही जड़ मन जाएगा और सर्वरिपु आपका पीछा नहीं छोड़ने वाला, वो पीछा छोड़ेगा, पीछा नहीं छोड़े। तो भयम प्रमत्त स्व बनेश्व पिशाद यतः, जहाँ तक जब तक ये सर्वरिपु के साथ रह रहा है, जब तक सर्व रूपों का साथी रह रहा है, बद्धमान और सर्व रूप के साथ रह रहा है, तब तक कोई ठिकाना नहीं। भयम प्रमत्तस्य वनेश्यो पिशाद यतः सास्ति सहसोट पत्न्या, और जितेंद्रियस्य आत्मरतिर्बुधस्य, जो जितेंद्रिय है तमाम इंद्रियों से जय प्राप्त कर लिया, जितेंद्रियस्य आत्मरतिर्बुधस्य, आत्मरतिर जो आत्मनि आत्मा में रोती रखने वाले, आत्मा में ही जिसका रति है बाहरी वस्तु में नहीं, तो इसका लिए आत्मरतिर और बुधस्य, बुधस्य माने जो ज्ञानी है तत्व ज्ञानी है, जितेंद्रियस्य ये व्यवहार किया, उसका बाद आत्मरतिर व्यवहार किया, ये शब्दों जितेंद्रियस्य तमाम वशीभूत इंद्रिय है जितेंद्रियो, आत्मरतिर्भज आत्मा में जिसका रति है आत्मरतिर, उसका बाद व्यवहार किया शब्दों बुधस्य, बुध माने ज्ञानी, बुधस्य अर्थात पंडित,
ये वास्तव ज्ञानी तत्व ज्ञानी है, उसका लिए संसार जो बंधन है ये क्या नुकसान कर सकता। ब्रह्मा जी कह रहे हैं प्रिय वतु को, बेटा मेरा बात मानोगे तो देखो, जो संसार बंधन है जितेंद्रिय व्यक्ति आत्मरति जिसका पक्का हुआ और जो बुद्ध पंडित है उसके लिए क्या करे, कुछ तो कर नहीं सकता। तो इसके लिए देखो हम भी भगवान का नौकरी कर रहे हैं। ब्रह्मा कह रहे हम ब्रह्मा शंकर वरुण इंद्र तमाम हम भगवान का गुलामी कर रहे हैं। कौन नहीं है जो भगवान का बात को टाल दे, सब मानने के लिए तैयार है। सारे हम लोग भगवान का नौकरी कर रहे हैं। नौकरी मतलब कहना चाहे कि भगवान का जो सृष्टि चक्र है, जगत चक्र है, वो विश्व यज्ञ है, उसमें भी देखो हमारा भी सहयोग है। भगवान ने लगा दिया मेरे को सेवा में, नहीं? भगवान ने हमको लगा दिया, शंकर को लगा, शंकर भगवान को लगा दिया, देवी मैया को लगा दिया, सारी सेवा में लगा दिया। और इसी स्थिति पे भगवान का सेवा करना, ये भी तो देखो हमारा तो सेवा है नहीं, ये तो ठाकुर जी का सेवा है। तो आप मान जाओ तो देखो ये ठाकुर जी का सेवा में लगो। विश्व सृष्टि तुम्हारा पिताजी उमर हो गया, मनु महाराज ये भी तो उमर हो गया ना, अब तुम ही संभालो संभालो ये सब। तो प्रियव्रत को ऐसे समझाया गया, प्रियव्रत ने मान लिया। ऐसे तो शंकर भगवान दुखी रहते हैं, बृहद भगवत में जब चर्चा हो तो देखोगे भगवान कह रहे हैं कि नारद जी को हम कैसे कृपा प्राप्त है। नहीं नहीं, हम कृपा प्राप्त तो नहीं है भगवान का। अगर हम कृपा प्राप्त तो होते तो भगवान कैसे ऐसा ध्वंस करने का जो ये चीज़ है हमको, हमारा हमको हमको तमगुनी तमगुण का ये जो देखभाल करने में लगे, चौकीदारी में लगा दिया मेरे को, हम क्या करें। भगवान ये ध्वंस करने लफड़ाबाजी, और देवी मैया मतलब ये सारी सृष्टि, ये जो देवी ये जीवों को कष्ट दे रहा है, दे रही है, ये सब क्यों, हमारा ऊपर ठाकुर जी का कृपा नहीं। ब्रह्मा कहे ठाकुर जी हमको ये सब करते रहिए तो रजगुण का काम है। भगवान कहे हाँ ये तो रजगुण का काम है, सृष्टि कर्मों रजगुण से विभावित नहीं होने से हो नहीं पाता, ठीक है आप करो, लेकिन ये करते हुए भी आपको बंधन नहीं होगी। चतुश्लोकी भागवत में देखो अंतिम में बताया ना, अंतिम में पहले जो बोला ज्ञानम परमम गुज्यम यद विज्ञान समन्वितम सरहसम तदंगंज ज्ञान गोदितम मया जवान अहम यथा भाव यद रूप गुण कर्म कह तथा तत्व विज्ञान वस्तु ते मधुर गुहा अहम विवास में वग्रण अन्न जहसत परम पश्चात अहम यदि तत्जो शिशु सोस्मी अहम रीति अर्थन यद प्रतीत न प्रतीत चात्मनि तद विद्या आत्मा मायम यथावासु यथात्मा यथा महांति भूतानि भूतेषु उच्चपचीषु नु प्रविशन्न उपविष्ट न तेषु तेषु अहम एतावदेव जिज्ञासम तत्व जिज्ञास सनातन अन्य व्यतिरिकाभ्याम जत्स सर्वदु सर्वदा एतत् मतम समातिष्ठो परमेन समाधिना भवान कल्प विकल्पेषु न विमुज्यत करी। एतत् मतम देखो हमने प्रमाण कर दिया चतुर्थ, एतत् मतम समातिष्ठो परमेन समाधिना, एतत् मतम समातिष्ठ परमेन समाधिना भवान कल्प विकल्पेषु न विमुज्यत करीचित। ये हमारा बाधा रहा, ये हमारा बाधा रहा, आपका ऊपर आशीर्वाद रहा। एतत् मतम समाधिष्ठो, मैंने जो कहा इसको पालन करते चलो। एतत् मतम समाधिष्ठो परमेन समाधिना, परम समाधि लगाकर सिर्फ हमारा चरण का चिंतन करो, देखोगे आपको बंधन नहीं टिकेगा, बंधन नहीं होगी। एतत् मतम समाधिष्ठो परमेन समाधिना समाधिना भवान, भवान माने आप, भवान ये सम्मान देने के समय में आप, ये भवान भवान कल्प विकल्प से कल्प विकल्प, ये जो किसी समय आपका ये जो सृष्टि का जो ये जो रजगुणी काम है
रजोगुण का प्रभाव से ही काम होता है, इसमें आपका कोई बंधन बाबा अनुकल्प विकल्पेशु न विमोहित करीचित, आप मोह प्राप्त नहीं हो पाओगे। देखो तो ये भगवान का, अच्छा अगर कोई अगर बोले ब्रह्मा बेकार है, ब्रह्मा रजगुण है, गाली दे, उसका विचार ही नहीं। वो देखो भगवान ने, भगवान ने उसको आशीर्वाद करके पूरा पावर दे दिया, भगवान ने खुद जुमा ले लिया। हमने गुरुजी को बोला, गुरुजी आप ये बेच दे रहे हो, इसका जो इज्जत है ये रखा करे कौन, आप कृपा करके रक्षा करना, आप बता करो। गुरुजी ने बोल दिया हाँ हम रक्षा करें, ऐसा बोल दिए। पुरुषोत्तम धाम में बैठ के, ये आज ही का दिन है, इसी दिन में हुआ था राष्ट्र। तो जो भी है बड़ा गुरुजी का कृपा है, नहीं तो देखो ये बेस लेने का बाद इसका जो इज्जत है, लेना कोई बड़ा बात नहीं, ले तो कोई भी ले ले, लेकिन लेने का बाद इसका जो इज्जत रक्षा करना है, क्योंकि शास्त्र में है संन्यास लेने का बाद, भागवत शास्त्र में है भगवान कह रहे हैं कि संन्यास लेने का बाद ये विचार होनी चाहिए कि सन्यासी जो है इसका भाव ऐसा होनी चाहिए कि जगत का पिता है, लिखा हुआ है। जितना जीव है, कीड़े मकोड़े पशु पक्षी सबका पिता, ऐसा अनुभव होनी चाहिए। अब सोचो कैसे सोचे, ऐसा सोचना तो संभव तभी है जब गुरु की कृपा को प्राप्त कर ले। वो तमाम समाज को देखेंगे मेरा सब बच्चा है, सब मेरा बच्चा, किसी का साथ दुश्मनी नहीं है, मारा काटा पीटी नहीं है, ईर्षा हिंसा तो दूर की बात है। ऐसा अनुभव होना कि संभव है, बोलो। संन्यास लेना तो बड़ा इजी है, हैं? एक व्यक्ति तो देखा, वो पैसा दे दिया 4 लाख रुपया 5 लाख रुपया देके संन्यास लिया, ऐसा ले लिया, ऐसा करते रहते। लेकिन संन्यास लेना बड़ा बात नहीं, संन्यास को रक्षा करना। संन्यास मतलब तमाम जगत का पिता हो, आप रक्षक हो। आप ही अगर भक्षक हो जाओगे, हैं, लॉ मेकर से तो लॉ ब्रेकर, दोज हू आर द लॉ मेकर, जो आइन प्रणयन करते हैं वही अगर आइन को तोड़ दे तो क्या है, लॉ मेकर इज अ लॉ ब्रेकर, ऐसा ही हो गया। तो इससे इतना इजी नहीं है। तो ये जो है संसार में रह के ब्रह्मा जी ने समझाया, ब्रह्मा जी को अगर कोई ऐसा उल्टा, एक सभा में देखा, हमने गया था जोर जबरदस्ती, हमने जाना नहीं चाह, हम वृंदावन में था, जोर जबरदस्ती टिकट फिकट तैयार कर लिया संतो लोग, जोर जबरदस्ती, अरे वहाँ गया तो अच्छा नहीं लगा। वहाँ जाके यहाँ एक हमारा मायापुरी का बड़ा वक्ता है, बड़ा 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 वक्ता, लंबा हैं, इन्होंने गाली दिया ब्रह्मा को। ब्रह्मा एक दिन तो पूरा ग्राम सभा में पूरा, हम नहीं था उस टाइम पे, ये हमारा बर्धमान का महाराज थे आचार्य, और बोला हमको शिकायत किया, बोला देखो पूरा सभा में ब्रह्मा को गाली दिया, कुछ जानकारी नहीं है ब्रह्मा कौन है, ब्रह्मा का बारे में उल्टा सीधा गाली दिया, हाय हाय हाय। अरे ब्रह्मा हमारा आदि गुरु है, जो कुछ भी उल्टा दिखाया ये तो लीला है, जो कुछ भी उल्टा दिखाया, अरे देखो ब्रह्मा जी को साक्षात भगवान का काम गायत्री मिला, काम बीच तो कैसे ऐसे है, ब्रह्मा बेकार कैसे है, हर कृष्ण ही तो चतुर्मुख है, कृष्ण सेवन मुख, ब्रह्मा ही तो नारदरमति, तुम इतना मूर्ख हो, ब्रह्मा तुम्हारा आदि गुरु है, तुमको गाली दे रहा है इसको, हैं, इतना वक्ता हो तुम, अरे बाप रे बाप, ऐसे ही चल रहा है, आदमी भी मूर्ख है, कुछ समझता नहीं, जोश में आकर कुछ भी कर दे, हाँ हो गया महाराज। तो ये जो है संसार आश्रम छोड़ के, कर्म से छोड़ के निकम्मा बन जाए तो ये बड़ा बात नहीं, संसार में रह के राग देश पूरा सड़ बेग का ऊपर जय प्राप्त करके
अनर्थ को उपाध्याय प्राप्त करके जो भगवान का शिष्य यज्ञ में थोड़ा सहयोग करे, ये प्रकृत वास्तव सन्यासी है। और इसका बाद चर्चा किया जत सांख्यई प्राप्यते स्थानम तत् योगई रूपी गम्यते एकम सांख्यम च योगम च यह पश्यति स पश्यति। सांख्यई मैने ज्ञाननिष्ठ सन्यासीगण कर्तृक जत स्थानम जिस स्थान मोक्षवत प्राप्त करने का विषय है प्राप्यते लब्ध हो जाता है प्राप्ति होता है। जोगोई रूपी कर्मयोगीगण ये भी वो स्थान को तत्गम्यते ये स्थान को प्राप्त करे एक ही है। जो व्यक्ति सांख्यम च योगम च एकम जो सांख्य और योग इसमें भेद नहीं दर्शन करता है सांख्यम च योगम च एकम पश्यति स पश्यति ही इज एक्चुअली ये वास्तव इसका दर्शन ठीक है पक्का यथार्थ रूप देखें यथार्थ रूप दर्शन करता है ये इसका दर्शन पक्का है कच्चा दर्शन नहीं है। और इसका बाद ये चर्चा हुआ था संन्यासस्तु महाबाहो दुख्यम आप्तुम अयोगतः योग युक्तो मुनिर ब्रह्मो न चिरेण अधिगच्छति। हे महाबाहो कर्मजोग को पूरा काट के फेंक दे कोई लिंक नहीं है और कर्म संन्यास ले लिया कर्म संन्यास हर हालत में दुखी कारण ही है। एक तो ये निकम्मा बन गया कुछ नहीं कर रहा खाता पीता तो है खाना पीना छोड़ नहीं है इसमें ठीक है भोजन का हुसिया वो चल रहा है और कुछ बिना सेवा खाए कुछ नहीं कर रहा है ये तो इसका अमंगल ही अमंगल है ये तो अमंगल ही है ना। जैसे विदुर जी महाराज अंध धृतराष्ट्र को समझाया जब युद्ध आदि युद्ध समाप्त हो गया विदुर जी महाराज फिर अपना ये युधिष्ठिर आदि सब और विशेष करके अंध धृतराष्ट्र बड़ा भाई इसका रक्षा के लिए दर्शन देने के लिए आए द्वारा तो आने का साथ साथ ही ये मकसद है कि ये जो अंधापन है अंध धृतराष्ट्र तो बाहर में अंधा तो है ही है लेकिन बाहर में अंधा तो है ही है लेकिन अंदर में अगर कोई अंधा है तो ये अंधापन सबसे बड़ा खतरनाक है। बाहर में अंधापन उतना बड़ा विषय नहीं है अंतर में अंधापन जो है सबसे बड़ा खतरनाक है। एक कहानी याद हो गया एक व्यक्ति ये तो आध्यात्मिक व्यक्ति पूरा नहीं है आधा को गीता पीता पाठ करते रहता है भूखा है पैसा वाला। एक दफे क्या किया अमरनाथ का यात्रा के लिए चल दिए अमरनाथ को यात्रा की और बहुत कष्ट महाराज पहले जमाने में आज का नहीं अब हम 50-60 साल पहले का बात कह रहा हूँ तब का जमाने का जो स्थिति है अभी तो बदल गया थोड़ा। और जा रहा था और ये जो टीम जा रहा था पहाड़ी चट्टी से इसमें एक अंधा है ये कोई राजस्थान से होगा बीकानेर किसी जगह से बहुत अच्छा है अंधा है लेकिन इतना भक्ति है वो क्या करे वो बेचारा अकेला उसका साथ कोई सहयोगी नहीं है और लाठी ठोकते ठोकते क्योंकि ये बाकी लोगों का साथ दल में चल रहा है और बीच बीच में चट्टी है चट्टी में थोड़ा ठहरने का दाना पानी खाने का व्यवस्था विश्राम लेने का व्यवस्था है। और उसी जगह ये जो व्यक्ति है ये देख रहा है कि ये अंधा व्यक्ति चल रहा है अमरनाथ दर्शन के लिए इसको अजीब सा लगा क्योंकि तो है तो मूर्ख पैसा है थोड़ा गीता पीता पाठ कर कुछ नहीं है क्या
ये अभी एक दिन एक चट्टी में ठहरते समय इसका साथ चर्चा शुरू किया, आप कहाँ से आ रहे हो? बोले बीकानेर से आ रहा है बाबा, और आपका साथ कोई नहीं? बोले हमारा कोई नहीं है, पोता पोती कोई नहीं है, हम अकेला अकेला है, आप अकेला अकेला जा रहे? बोले हाँ अकेला जा रहे। वो आप जाके क्या करोगे? क्यों, हम तो अमरनाथ में जा रहे हैं, तो अमरनाथ में जाके आप क्या करोगे? आप तो अंधा हो, देख नहीं सकोगे। बस इतना बोलने का साथ वो जो बड़े बूढ़े हैं, बुजुर्ग व्यक्ति हैं, वो रोना शुरू कर दिया फूट फूट के। इतना रोया तो ये व्यक्ति घबरा गया। ये बोले अरे हमने ऐसा कैसा ऐसा क्या बोल दिया जो इतना रोना शुरू कर दिया? अरे राम राम, हमने तो ये खराब किया, तो मेरे को क्षमा करे, हम तो बिना समझे कह दिया, तो आप क्या देखोगे? बोले बाबा आपने जो कह दिया, हम क्या ये आंखों से अमरनाथ को देखेंगे? ये आंखों के द्वारा अमरनाथ को ये आंखों से देखा जाता है क्या? मेरा आत्मा दर्शन करे, क्षमा मांगा, क्षमा मांग लिया, हमको क्षमा करो, हमने अपराध कर दिया आपका चरण में, हमको क्षमा करना। तो ऐसा ही है अंध धृतराष्ट्र जो है, अगर बाहरी दृष्टि में अंध तो है ही, अंधापन तो है ही है, लेकिन अंतर में अंधापन सबसे बड़ा खतरनाक जो धृतराष्ट्र का जिंदगी में है। धृतराष्ट्र अंधा है, ये बाहर में भी अंधा है, अंतर में भी अंधा है। अगर अंतर में अंधा नहीं होता तो क्यों ये दुर्योधन जैसा दुष्ट बदमाश को इतना पसरा दिया, बढ़ावा दिया, जबकि ये बोलते रह गए विदुर जी महाराज इतना उपदेश किया राजन ये ठीक नहीं होगी, ये ठीक नहीं है आपका। बोले मैं क्या करूं, मैं समझता हूं ये ठीक नहीं, फिर भी इसी में मेरा मन लगता है। ये अंधापन हटाने के लिए विदुर जी महाराज साधु संग देने के लिए, अपना ऊंचा संग देने के लिए आ पहुंचा। और विदुर जी महाराज जब ऐसा करके फटकार दिया रात का टाइम पे, राजन आपको समझ आपको शर्म नहीं है, शर्म नहीं आती है? आप इसी दुर्योधन को, इसी भीमसेन को 20 दान किया, इसी 5 पांडवों को अपने आग में जलाने का प्रयास प्रचेष्टा किया, इसका राज्य राजधानी सब छीन लिया, और इसी भीमसेन का दिया हुआ जो अन्न है, अन्न में आपका ये शरीर को घृणित, ये जो आपका घृणित शरीर है इसको पोषण कर रहे हो, आपका अकल नहीं है, आपका अकल नहीं है, आप बुद्धि खराब होगी, आप जानते नहीं हो क्या कर रहे हो। भीम दत्तो अन्यम आदत्ते गृहपालवत, जैसे गृहपाल गृह ये कुत्ता है ना, गृहपाल घर में पालतू कुत्ता, कुत्ता को जैसे मालिक खाने का बाद जो झूठन दे देता है खा ले, भीम दत्त अन्नम आदत्य गृहपाल, जैसे गृह घर में पालित कुकुर है ऐसा माफिक पांच पांडवों का घर में आप इतना अन्याय अत्याचार करने का बावजूद ये लोग आपको रखे हैं, आपको प्यार किया है, आपको श्रद्धा किया, आपको कोई, लेकिन आपका तो नजर, आपका तो विचार होनी चाहिए कहाँ मैं रोटी ले रहा हूं, मेरे तो जीने का भी हक नहीं है, और ये जगह आराम से रह रहे हो, धिक्कार है आपका जिंदगी का। ये ऐसा करके बताया, संतों का वाणी है, इतना असर पड़ा उसका दिल में कि रातों में विचार बना लिया कि हमको नहीं रहना है इधर, हम चलेंगे, और चल दिए रात को, रात के अंधेरा में चल दिए, गांधारी माता भी चल दी और ये भी चल दी, हिमालय का सहस्र धारा उधर जाके बस भजन करने का तैयारी कर लिया, पत्ता फूस ये सब दे के थोड़ा भजन कुटीर बना के बैठ के शुरू कर दिया। तो संतों का वाणी का इतना बड़ा असर है,
अगर अपराध नहीं है और पक्का सुन रहे हैं और सुनने के बाद कोई रिजल्ट नहीं निकले, हो ही नहीं सकता। पहले ही हम बता दिया ना, नारद भक्ति से शनिल भक्ति सूत्र से, नारद भक्ति सूत्र से बताया था, ये अव्यर्थ फल है, अमोघ। अमोघ माने अव्यर्थ फल है साधु संघ, लेकिन करे तब ना। तो ये जो है महाभाव, ये सन्यास जो है कोई कर्म छोड़ दिया बिना किसी किए हुए, अगर खाते रहो दूसरे कहीं ठीक नहीं। कोई जन्म लेता है, जन्म के बाद हम बोल दिया ना, उस भूत ऋण है, देव ऋण, ऋषि ऋण, देव ऋण, भूत ऋण, पितृ ऋण, चारों किस्म का ऋण ऐसे ही आ जाता है सर पर। ऊपर से सन्यास लेके निकम्मा बन जाओ, हो गया छुट्टी तुम्हारा, बस बैठे बैठे चलो खाओ और क्या, लोग सब प्रणामी दे आराम। सन्मा महाराज, महाराज कहते रहे हैं, हमारा गुरुजी कहते थे ओ मारा हंस, बाबा वो महाराज नहीं है, मरा हंस मुर्दा बगुला है। हाँ मुर्दा हंस, हंस है मुर्दा, हंस मरा हंस है, मरा महाराज ना मरा हंस, ऐसा कहते थे। जो भी है ऐसा देखो विचार करके, जो संन्यासस्तु महाबाहो दुखम अब तुम अजागता, जब कर्मयोग का अपनाया नहीं तो उसका दुख ही दुख है, लेकिन योग युक्त तो होके भगवान का सेवा में हाथ बटाएं यज्ञ में, ये तो मम वो शीघ्र क्या होता है, अचिरे बहुत शीघ्र ब्रह्म साक्षात्कार प्राप्त करता है, ब्रह्म साक्षात्कार प्राप्त कर होता है इसका, ऐसा करके सुंदर बताया। और उसका बाद चल रहा, चर्चा चल रहा है कि भगवान कह रहे हैं कि देखो जोगो युक्तो विशुद्ध आत्मा, जोगो युक्तो अर्थात मतलब निष्काम कर्म योगी विशुद्ध आत्मा, विशुद्ध चित्त व्यक्ति, विजित आत्मा, आत्मा का ऊपर स्ववशीकृत शरीर, आत्मा शब्दों में आपको ये संशय आ पहुंचा, ये विजित आत्मा स्ववशीकृत देहो शरीर क्यों बोला, आत्मा तो आत्मा है। इसमें महाप्रभु का जो व्याख्या है, आत्मा रामश्च मुनयो निर्गंथ्यापि उरुक्रमे कुरवंति हैतुकिं भक्तिम इत्थं भूतो गुणः हरि, ये श्लोक का महाप्रभु का जो व्याख्या है, एक कोई किसी गुरु वैष्णव का अनुगत्य में वो एकदम शांत हो के एकदम, अगर चंचल हृदय में सुनोगे होगा नहीं, कभी सुन लेना। इसमें महाप्रभु एक एक शब्दों को चुन चुन के इसका अर्थ लगा है, कैसे इतना किस्म का अर्थ बोला महाप्रभु, 62 किस्म का, 61-62 किस्म का। ये जो आत्मा महाप्रभु पहले किया, आत्मा राम, ये सब एक एक शब्दों का अलग अलग करके पार्टीशन करके, एक एक आत्मा का क्या माने होता है, राम का क्या माने होता है, पूरा अलग अलग से इनका जो डिवीजन है, आत्मा शब्द ये जो हमारा अंदर में चिरात्मा है, जीवात्मा वो तो है, आत्मा शब्द शरीर भी होता है, पर्यावैसिक शब्दों किस समय किस शब्दों को माने को लगाया जाए, इट डिपेंड करता है सिचुएशन। महाप्रभु जी ने ये सब अर्थों को एक एक शब्दों को अलग अलग करके भेद किया, फिर उसका बाद अर्थ योजना किया, एक एक करके उसको जोड़ दिया, जोड़ के इतना अर्थ बना के सनातन तो घबरा गया, हरे राम राम राम, कैसे संभव है, कैसे संभव है भगवान, कैसे संभव, हाय हाय, इतना अर्थ लगा दिया। और सर्वमोटे का सर्वमोटे जज्जो के साथ 18 किस्म का अर्थ बोले, और सनातन को कह दिए भगवान, सनातन कहा प्रभु एक दबे आत्मा राम से मुनयों का एक व्याख्या सुनने का इच्छा, कैसे हम आप सब खारा बिंदु से कैसे क्या, अरे हम पागल है तुम पागल हो, तो अब क्या बोला था याद ही नहीं है। अच्छा चलो देखे, आपका जो संघ है, आपका जो ऊंचा संघ है, मतलब सत्संग का महिमा बता रहे, सनातन
तुम्हारा संग में क्या क्या याद होता है देख ले चलो। और जब इतना अर्थ लगाने का बाद फिर महाप्रभु जी ने ये सच्चा वचन कह दिया कि तुम्हार संगे तुम्हारा जो संग है तुम्हारा संग में तुम्हारा पवित्र संग में अर्थों का तरंग उठते रहते हैं लहर। तुम्हार संगेर गुणे उठे हैं, तुम्हार संगेर गुणे उठे, तुम्हारा जो संग का जो महिमा इसमें लहर आ रहा है अर्थ का लहर, एक एक करके अर्थ का लहर आ रहा है। तुम इतना ऊंचा संग तो सत्संगों का महिमा हर वक्त है ही है। हम लोग बेवकूफ है इसलिए सत्संगों का महिमा समझते नहीं और समझने का कोशिश भी नहीं करते कौन साधु है क्या है, विचार पूरा खत्म, सब दिखावा रह गया। तो ऐसा जो है जोग युक्तो विशुद्धात्मा विजितात्मा जितेंद्रिया, इतना सारे देखो कितना सारे बोला टाइटल दे दिया, एक तो जोग युक्तो बताया, उसके बाद विशुद्धात्मा बताया, विजितात्मा बताया और जितेंद्रिय बताया। सर्वभूतात्म भूतात्मा कुर्वन्नपि नलिप्पते, योगयुक्तो विशुद्धात्मा विजितात्मा जितेन्द्रियः सर्वभूतात्म भूतात्मा कुर्वन्नपि नलिप्पते। कितना सुंदर देखो, आहा कितना सुंदर, योगयुक्तो निष्काम कर्म योगी विशुद्धात्मा शुद्ध चित्रो विजितात्मा मत सवशीकृत देहो जितेन्द्रियो सवशीकृत इंद्रियो असर्वभूतात्म भूतात्मा, जो सर्वभूत में सर्वभूतों का आत्मा में आत्मदर्शन करता है, सब में अपने को दर्शन करता है, अपने में सबको दर्शन करता है, सब में आत्मदर्शन करता है, किसी का साथ ये पराई है ये अपना है। क्यों साधु संगों का इतना अट्रैक्शन है, हमने हैरान होकर रह गया। बहुत दिन पहले का गुरु जी का बात सोचते सोचते महाराज गुरु जी का पास कोई भी आए इतना आनंद क्यों हो रहा है, वो तो क्यों लड्डू पेरा नहीं दे रहा है, आने से ही इसका आनंद क्या कारण है, हम सोचते रह गए। बाद में जो धीरे धीरे समझा वो ऐसा बात है, जिन्होंने भगवान को हृदय में पकड़ के रखा है उसका लिए तो हर जगत रोएगा ही रोएगा। ये तो संत महात्मा जो है भगवान को हृदय में पकड़ के रखा है तो भगवान सर्वभूतात्मा तो है ही है भगवान, और भगवान सर्व आकर्षण तो भगवान ते, ये गुरु वैष्णव जो है भगवान को अपना शरीर में अपना आत्मा में पकड़ के रखा है अपना अंदर, इसीलिए उसका इतना अट्रैक्शन है, इसीलिए इतना आदमी उन लोगों को प्यार करता है। इतना आदमी क्यों प्यार करता है, बोले एक सम सॉर्ट ऑफ अट्रैक्शन दे फील, ये लोग आकर्षण अनुभव करता है, ये स्वाभाविक है। और रसामृत सिंधु में सनातन गोस्वामी जी सुंदर व्याख्या किया है, तो अभी टाइम नहीं है सब व्याख्या करने का। प्रणनम सर्व जगताम, एक शब्द हमने बता दे, ये पूरा श्लोक हम नहीं बताया, प्रणनम सर्व जगतम, यू नो प्रणनम सर्व जगतम मतलब ये तमाम जगत को अपायित, मतलब ये जो होस्ट एंड गो होस्ट एंड गेस्ट बोलता है ना, होस्ट मतलब जो अतिथि को ग्रहण करता है सेवा करने के लिए, आज जो गेस्ट है तो गेस्ट तो है ही है। तो ये जो इसमें इसका अंदर में इतना पावर है, कोई भी आए सोचता है कि टोटल सेटिस्फेक्शन उसको आ जाता है, बिना खाए पिए कुछ भी थोड़ा बातें कर ले दो चार महाराज जी के साथ अपायित हो जाते हैं, ये अपायित हो जाते हैं, इतना मजा होता है। इसका कारण है ये लिखा है सनातन गोस्वामी जी, द प्रणनम सर्व जगतम, ये संत महात्मा सारा जगत को, सर्व जगतम तमाम जगत को ये कृष्ण भक्त अपायित कर सकता है,
इतना खमता है, प्रेरणम सर्व जगताम, कैसा खमता है देखो। और भागवत में और भी श्लोक है, अभी तो टाइम ही नहीं है, बहुत सुंदर सुंदर श्लोक है उसमें। भले जैसे निम्न मापो यथा संयम, जैसे पानी हर वक्त नीचा जगह में जलता है, ऐसे कृष्ण भक्तों का ऊपर सभी का एक नजर पड़ता है, कृष्ण भक्तों का ऊपर। निम्न मापो इवो स्वयं, जो भी है ऐसा देखो, सर्वभूतात्म भूतात्मा, सर्वभूत सर्वभूतेर आत्मा है, आत्मदर्शन आत्मभाव दर्शन, सब में अपने को देखना, मतलब भगवान को देखना, अपना अंदर में आत्मा है ना, ये अनुभव लाना चाहिए, सब में हम हैं। और जैसे सुखदेव गोस्वामी, सुखदेव गोस्वामी जब जंगल में जा रहा है, भाग रहा है, तो वैष्णव जी महाराज पीछे उसको बुलाते बुलाते चल रहे हैं, उसको लाने के लिए वापस। बड़ा काबिल है, जन्म से ही परमहंस है, और पीछे चिल्ला रहे है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, छोड़ के मत जाओ, आ जाओ आ जाओ, ऐसे यंग प्रभु यन्न मन पेतम अपेत कृतम दई पाय न विरह का तरमा जुबा पुत्रेत तन्मय तया तरबो विनयम तं सर्वभूत। ये जो श्लोक है अपूर्व, इसमें लिखा हुआ है यंग प्रभ यन्न मन पेदम अपेत कृतम दई पाय न विरह कातर माजु पुत्रेत तनमय तया तरवो विनेदुन तं सर्वभूत। इस श्लोक में बताया गया जे सुखदेव गोस्वामी ऐसा है, सुखदेव गोस्वामी जो चल रहा है और पीछे से वैष्णव उसे बुला रहे, हे पुत्र हे पुत्र हे पुत्र ऐसा करके, और सर्वभूतात्मा ये उदाहरण इसमें दिया जाए तो बहुत बढ़िया। सर्वो भूतात्म भू ऐसे ऐसे जो लिखा है, सर्वभूतात्म भूतात्मा, सर्वभूतात्म भूतात्मा, ये सुखदेव गोस्वामी के लिए एकदम पक्का एग्जाम्पल है। ये ब्रह्मों का उपासना करते थे और जन्म से ही परमहंस है, वो जा रहे और पिता सुखदेव जी कह रहे हैं, चिल्ला रहे, हा पुत्र हा पुत्र हा पुत्र। उधर लिखा है जैसे कि सर्वभूतात्मा ये सुखदेव है, सुखदेव का सुखदेव गोस्वामी का तरफ से, मानो कि सुखदेव गोस्वामी का तरफ से तमाम जो पैर पौधा है पहाड़ी चट्टी है सब उत्तर दे रहा है। सुखदेव गोस्वामी तो उत्तर नहीं दे, चल रहा है, ऐसे सर्वभूतात्मा सुखदेव गोस्वामी का तरफ से उत्तर दे रहा है। क्या उत्तर? क पुत्र क पुत्र क पुत्र, हे पुत्र हे पुत्र, कौन किसका पुत्र है, ऐसा उत्तर दे रहा है सर्वभूतात्मा। तो मतलब है आत्मा में सर्व जगत का दर्शन करना और सर्व जगत में आत्म वस्तु को दर्शन करना, ये जो है सर्वभूतात्म भूतात्मा। ऐसा ऐसा मापी कोई अगर है तो अगर कोई कुछ करे, कुर्वन नोपी न लिपते, ये बहुत कुछ करे लेकिन कर्मों का कोई फल इसको स्पर्श नहीं करता, कर्मों का कोई फल इसको सताएगा नहीं। जो गुजुक्तो निष्काम कर्म योगी विशुद्धात्मा शुद्ध चित्तो विजितात्मा स्वशिकृत देह मन और जितेन्द्रियो स्वशिकृत इंद्रियो सर्वभूतात्म भूतात्मा, जो सर्वभूत में अपने को सर्व अपने में सर्वो जगत को समाम जगत को दर्शन करते रहते हैं,
और ये भी ऐसा मापिक अगर कोई मिला, अगर कोई ऐसा मापिक संत है, कुर्बन न भी ये करने के बाद भी इसमें लिप्त नहीं होते हैं। योग युक्त मतलब कर्म योगे न युक्त, ये माने हैं। योग युक्त मन कर्म योगे न युक्त, निष्काम कर्म योगी यही माने हैं। बीजितात्मा माने, बीजितात्मा माने बीजितो आत्मा शरीरम जेन स संयत देह शंकराचार्य जी व्याख्या की, ये माने ठीक खराब नहीं। सर्वभूतात्म भूतात्मा सर्वेशम सर्वेशम भूतानाम आत्मभूत आत्मा यशो सम्यक दर्शी, सिद्ध साईपाद जी ने यह व्याख्या किया। सर्वेशम भूतानाम आत्मभूत आत्मा यशो स सम्यक दर्शी इति अर्थो सिद्ध साईपाद जी ने किया, जिनके आत्मा सर्वभूतेर सर्वभूता सर्वभूतों का आत्मभूत हो गया, अर्थात जो देख रहे हैं कि एक ही वस्तु आत्मवस्तु ही तमाम जगत जोड़ के बैठा हुआ है, सर्वभूत में वही भगवान है, हम में भी वही है, ये सर्वभूत में समदर्शी है। ये ऐसा मापी कोई ऊंचा संत है तो ये कुछ भी करे उसका कर्मफल उसको सताएगा नहीं, कुछ नहीं मिले, ऐसा तो मिलना सचमुच बड़ा मुश्किल है। कहाँ मिलेगा, हाय हाय कहाँ मिलेगा ऐसा। अरे और हमारा बड़ा बड़ा जो भक्ति में ठाकुर प्रभुपाद हो, वो लोगों का बात सोचो तो हैरान, कितना प्रभाव है लोगों का अंदर में, भगवान का भक्ति का रहस्य सारे बता दिया। और इसके बाद भगवान कह रहे हैं अर्जुन को, यह अर्जुन नैव किंचित करोमि इति युक्तो मन्ने तो तत्वित, नैव किंचित करोमि इति युक्तो मन्ने तो तत्वित पश्यन् श्रृणन् स्पृशन् जिघ्रन् अश्नन् गच्छन् सपन् शशन्। मतलब ये हुआ न एव नैव, न एव नैव किंचित माने बिल्कुल भी, करोमि इति युक्तो मन्ने तो तत्वित, कोई अगर तत्वित है ये सोचते रहते हैं कि हम कुछ नहीं करते, नैव किंचित करोमि इति युक्तो मन्ने तो तत्वित, तत्वित ये समझते रहते हैं कि हम कुछ नहीं करते, जबकि इसका शरीर का जो संचालन सम्यक संचालन वो चल रहा है ऑटोमेटिक, जैसे पश्चन पश्चन मने देखते हुए भी, देखते हुए पश्चन मने देखते हुए भी पश्चन है, ऑन सीइंग स्पृशन ऑन टचिंग स्पर्श करते हुए भी पश्चन, ये जो इसमें कंटिन्यूटी है ग्रामर में, पश्चन मैंने देखते हुए भी पश्चन स्पृश है ना, पश्चन श्रृणन शोवन करते हुए, श्रृणन श्रृणन मैंने शोवन करते हुए, स्पृशन स्पर्श करते हुए भी, जिघ्रन है घ्राण लेते हुए भी, अश्नन खाते हुए भी, गच्छन जाते हुए भी, स्वपन स्वपन है श्वसन स्वप्न देखते हुए, और शसन कुछ भी करो, स्नान गमन शसन ये जो कह रहा है इसमें स्वपन निद्रा स्वप्नों ये सब में भी, और श्वसन निश्वास ग्रहण करे, प्रलोपन कथन बातें करते रहे, विसृजन त्याग, विसृजन में त्याग आदि ना, शौचाचार शौच कर्म में जाओ तो ये तो विष्ठा त्याग आदि सब तो करते रहे, विसृजन इसलिए एक शब्दों में बोल दिया, विसृजन घृणन ग्रहण करते रहते हो, उन्मिशन निमिशन ओपी
उन्मिषन निमेषन, इसका जो आंखें का पर्दा चल रहा है, उन्मिषन निमेषन उपी इंद्रियाणी इंद्रिय सकल इंद्रियार्थेशु, इसका व्याख्यान करेंगे, अभी थोड़ा समय रह गया है। तो इसमें ध्यान से सोचना, एक तत्वविद जो है महापुरुष जो है ये इसका बारे में कहा गया, भगवान कह रहे हैं कि नैवो किंचित करोमि इति युक्तो मन्ने तो तत्वविद, तत्वविद से तो हम कुछ नहीं करते, जबकि उसका पश्यन श्रृणन स्पृशन जिघ्यन असनन गच्छन स्वपन ससन प्रलोपन, नेक्स्ट श्लोक में, नेक्स्ट श्लोक में बताया गया, प्रलोपन बातें करते समय विसृजन घृणन उन्निमेष निमेषन नोपी इंद्रियानि इंद्रियार्थेषु वर्तन्त इति धारयन। आई बात समझ में, कितना सुंदर बताया। देखो एक तत्वविद जो महापुरुष है वो कुछ भी करे वो अपना अपने में कोई अभिमान नहीं करता, अहम इति मन्नति ये भाव है ही नहीं उसका अंदर, वो सोचते हम कुछ नहीं करते, प्रकृति क्रियामानानि गुण कर्मैर अवसा है और अभिमान के द्वारा आदमी सोचते रहते कि हम ही करते हैं, प्रकृति क्रियामानानि गुण कर्मैर अवसा। ओ भगवान देखो तो ऐसा करते करते दिखाया, निद्रा जाओ निज सास प्रश्वास चले कथन प्रलोपन विसृजन त्याग करना घृणन ग्रहण करना उन्मेषन उन्मेषेण निमेषन निमेष आंखों का पर्दा उठता बैठता करने की करने का बावजूद इंद्रियाणी इंद्रियार्थेषु वर्तन्ते, इंद्रियो इंद्रियो अपना अपना काम करता है, मतलब प्रकृति क्रियामानानी गुण कर्मीर अवसा अहंकार विमुरात्मा अहंकार विमुरात्मा अहंकार विमुरात्मा कर्ता अहम इति मन्नति, ऐसे सोचते रहते। तो ऐसा है कि कर्म योग में युक्तो तत्वदर्शी महापुरुष दर्शन करते हुए शोभन करते हुए स्पर्श करते हुए घ्राण लेते हुए भोजन करते हुए गमन करते हुए निद्रा जाते हुए निश्वास लेते हुए ग्रहण करने समय निश्वास लेते हुए कथन बातें करते समय त्याग करते समय शौचाचा जो कुछ करने जाओ ग्रहण करने समय उन्मेष निमेष आंखों का जो पर्दा उठ रहा बैठ रहा इसमें सारे कमाम काम को वो सोचता है कि अपना अपना इंद्रिय अपना अपना काम में लगे हुए हैं, मैं कुछ नहीं हूँ, इंद्रिय सकल इंद्रिय विषय में प्रवृत्त लगा हुआ है, मैं कौन हूँ, आत्मा तो इसमें इसका तो सहयोग है नहीं, आत्मा तो निर्लेप वस्तु है निर्लिप्त वस्तु है, आत्मा का साथ तो इसका कोई अटैचमेंट, आत्मा वस्तु का साथ सच पूछो आत्मा वस्तु का साथ प्रकृति का कोई लेना देना है नहीं, कोई संयोग नहीं। प्रकृति का साथ जो आत्मा वस्तु का बिल्कुल संबंध है ही नहीं, लेकिन संबंध बना के बैठा हुआ है अनंत काल से प्रकृति का साथ सहयोग के कारण आत्मवस्तु में ये प्रकृति का जो प्रभाव प्रकृति में आत्मा का प्रभाव घुसकर लगता है कि प्रकृति चेतन वस्तु है, वास्तव में प्रकृति चेतन वस्तु नहीं है, मैटर है मैटर। तो ऐसा करके अनादिकाल से संग रहते हुए दूसरे का बीमारी एक का बीमारी दूसरे में चल गया और उसका बीमारी इसमें चल गया, और जैसे हम उदाहरण दिया था याद है ना, आत्मवस्तु निर्लेप वस्तु है, जैसे हमने उदाहरण दिया एक जलाशय के सामने नारियल का पेड़ है और पानी में नारियल का जो पेड़ है इसका तस्वीर और
हवा का झोंका आया को लगता है कि नारियल का पेड़ ये हिल रहा है, ऐसा ऐसा करके पानी, लेकिन वास्तव में ये जो हिलना है ये नारियल का पेड़ का नहीं है, ये पानी का अंदर में जो इसका जो परछाई पड़े इसको ये जो पिक्चर दिखाई देता इसका हिलना, ये वास्तव इसका साथ नारियल पेड़ का कोई तालुकात है ही नहीं, लेकिन तालुकात बना के बैठा, ऐसा उदाहरण शास्त्र में बताया गया। कोई रिलेशन नहीं है आत्मवस्तु का साथ प्रकृति का बिल्कुल, फिर भी ये रिलेशन मान के बैठे हैं, विचार क्या किया जाए। ऐसा करके निर्लेप वस्तु इसका साथ प्रकृति का कोई संबंध नहीं, लेकिन संबंध जोड़ के बैठा है। ऐसा करके बद्ध दशा में ऐसा बंधन का जो ये जो रहस्य है ये चलते रहते, क्या किया जाए। वो सुनेगा नहीं कोई, अगर सुनेगा भी हरि कथा वो तो समझेगा नहीं, इतना भोगों में एक इतना भोगों में डूबे हुए हैं ये कानों में जाता नहीं। शैल निष्किंचन महाराज हमारे चंडीगढ़ मठ का कहते थे भोईशो का सामने भेड़ी पीटना। निष्किंचन महाराज अक्सर कैसे थे, हम तो हंसते रहते महाराज ये भैंसों का सामने भेड़ी पीटना कुछ फायदा नहीं, वो अपने ही काम करे। ठीक ही बात बताया, अब याद होता है महाराज नहीं है। हाँ ठीक ही बात। और ये जो 10 नंबर श्लोक पे बताया भगवान कह रहे हैं कि ब्रह्मण्य आधायो कर्माणि संगम त्यक्त्वा करोति या लिप्पते न स पापेन पद्म पद्मो पद्म पत्रो मेवाम्बसा। सुना ब्रह्मण्याधायो कर्माणि संयम त्यक्त्वा करोति यः लिप्पते न स पापेन पद्म पत्रो मीमांसा। कितना सुंदर, आह मिले ब्रह्मणि आधायो, ब्रह्म में समाम कर्माणि सब अर्पण कर दिया, ब्रह्मणि आधायो कर्माणि, आधायो मन समर्पित कर दिया ब्रह्म में, मेरा कोई जुमा नहीं है, कर्मण्य अधिकार अस्ति मा फलेषु कदाचन, ये बात को ध्यान करना। ब्रह्मण्य आधायो कर्माणि संगम त्यक्त्वा, ये संगो त्याग कर दिया, संगो जो अटैचमेंट है फल प्राप्ति में है, संगो है प्रकृति गुणों का, प्रकृति गुणों के द्वारा ही हमारा अंदर में रजतम गुण आदि सब कुछ पैदा होता है, भोगने का इच्छा, प्रकृति को काट दो पूरा आत्मवस्तु का जो स्वाभाविक नेचर है, क्या नेचर है, द नेचुरल फंक्शन ऑफ योर सोल इज भक्ति, प्रभुपाद जी कहते थे द नेचुरल फंक्शन ऑफ योर सोल इज भक्ति, भोगना नहीं है, क्या भोगना है, ये भोगना नहीं है, ये रोग है हमारा, जो भोगना है दुनिया में जो भोगते रहते हैं एंजॉय करते रहते, ये असली बात तो ये है कि भोग नहीं है, ये रोगी, ये भोगी नहीं है, ये रोगी है, जो जो व्यक्ति भोगी है वही रोगी है। सो ब्रह्मण्य आधायो कर्माणि संगम त्यक्ता, जो संग को छोड़ दिया, कोई आसक्ति नहीं है, आशा नहीं रखता, संगम त्यक्ता करोति यो, जो कर्म करते रहते हैं वो किसी भी आलस से लिप्त होते नहीं, लिप्पते न स पापे न, कोई भी वो काम करना उचित भी नहीं है फिर भी कर दिया, हम करता नहीं, हम तो किया नहीं, जैसे हनुमान जी का बोला, हनुमान जी पूरा लंका को जला के खाक कर दिया और फिर बताया गया हनुमान जी आपने सब चीज जला दिया, बोले हमने कुछ नहीं किया, अरे आपने किया नहीं, नहीं हमने कुछ नहीं किया, करते हुए भी लिप्पते न स पापे न पद्म पत्रो मीमांसा, जैसे पद्म पत्रो जो है उसमें जितना भी पानी दो उसमें क्या पानी, पानी क्या वो ठहरेगा क्या है, गिर जाएगा ना पद्म पत्र में इतना, क्योंकि उसमें पिगमेंट पिगमेंट है, वो इतना
स्लीपी कर देता है, पानी वो जाता ही नहीं अंदर, ऊपर पर है जाता। कमल जल दल जीवन अटल माला, ये कीर्तन नहीं किया कभी है, कभी नहीं किया ये कीर्तन को। हाँ, बड़ा सुंदर कीर्तन है। भजो हुरे मन सीनंदेर नंदन अभय चरणार बिंदरी, इसमें सुंदर है। कमल जला दला जीवन अटल मन, ठीक है। कमल जला दला यदि कमल पुष्पों में कमल फूल में पानी रख दो पाता में, वो ठहरेगा नहीं, गिर जाएगा। और ऐसा ही कोई भी पाप हो पुण्य हो कुछ भी हो, ये ऐसा मापिक जो ऊंचा संत है इसको स्पर्श नहीं करता कुछ। लिपते 900 पापे नौ पद्म पत्रो जैसा मिबाम्बसा मिबो अम्बसा, जैसे बिल्कुल कुछ नहीं होता। कितना सुंदर उदाहरण दिए ठाकुर जी, वाह। ऐसा ही करके ये दो दिन का जो संसार है, ये दो दिन का संसार में ऐसे ही रहना चाहिए। ऐसे नहीं रहने से फिर लफड़ा हो जाए, पूरा अपना फल को भोगना पड़े। अगर ये शरीर छोड़ दो फिर आना पड़ेगा, फिर भोगो फिर आना पड़ेगा, ऐसा चक्का काटते चलो, चक्कर काटते चलो। ऐसा चक्कर काटते चलो बड़ा मुश्किल, सोच समझ के चलना। और ब्रह्मणी कर्म ब्रह्मणी आधाय कर्मणी, अब ब्रह्म में जो कर्म स्थापन जो विषय है वो कैसे किया जाए मार, ये तो समझा नहीं। ये ब्रह्मणी आधाय अर्थात ब्रह्म में कर्म स्थापन व निक्षेप करके समर्पण करके, ब्रह्म बल्कि अक्षर ब्रह्म भी है निष्क्रिय पुरुष, और इसमें आता है ब्रह्म सविशेष ब्रह्म भी है निर्विशेष ब्रह्म। मायावादी लोग दूसरा व्याख्या करता है, ब्रह्मण्य आधा है बोलते वो तो उल्टा समझता है, भगवत अर्पित कर्म ये समझता नहीं मायावादी लोग। विचार ये है कर्म प्रकृति करते रहते हैं भगवान का प्रभाव के द्वारा, प्रकृति प्रकृति जो प्रकृति के द्वारा कर्म होते रहते हैं। बद्ध जीव प्रकृति क्रियामानानी होते हुए भी बद्ध जीव सोचते हैं कि हम कर्म करने वाले कर्ता अहम, ये जो अहम कर्ता अभिमान, ये अभिमान रहते समय जब भी ये कर्ता अहम अभिमान रहेंगे रहते समय मन में संकल्प विकल्प का लहर चलते रहेगा, इससे छुटकारा नहीं है। कर्ता अहम हम कर्ता ये अभिमान रहते समय तरह तरह का संकल्प विकल्प का ये जो लहर जो है ये चलते रहेगा, ये कभी भी रुकने वाला नहीं। इसके द्वारा ही इसके कारण ही पाप पुण्य सुख दुख यही कारण है, संकल्प ही कारण है। जैसे पिंगला विश्वास पिंगला पिंगला विश्वास 11वां स्कंद में आता है, पिंगला विश्वास बेसा जी ये बताई आशा ही दुख मूलम नैराश्यम परमम सुखम, पिंगला विश्वास जी ने बताया बताई सुंदर। आशा ही परम दुखम, आशा करना ही दुख की मूल जड़ है। नैराश्यम परम सुखम, आशा करना उचित नहीं। जो कर्म करना है तो करो और दो दिन के जिंदगी में, और आशा नहीं रखना, जो ठाकुर जी उचित समझे वही करे। लेकिन बद्ध जीव हर वक्त सोचते रहते हैं कि हम करते हैं कर्ता कर्ता अहम, ये कर्ता हम जे कर्तापन जो है ये अभिमान, ये रहते समय
कभी भी संकल्प विकल्प का जो लहर है इससे छुटकारा नहीं। यही है पाप पुण्यों सुख दुखों का जड़ है। ऐसे तो पाप पुण्यों सुख दुखों ये जो है ये अपेक्षिक चीज है। जैसे सुख दुख इसका त्रैकालिक एग्जिस्टेंस नहीं, समझा? भक्ति का इटर्नल एग्जिस्टेंस है, लेकिन पाप पुण्यों सुख दुख ये तो है ही है। विचार में इसका विचार तो चल ही रहा है, लेकिन विचार करे, सूक्ष्म विचार करे, ये जो पाप पुण्य है सुख दुख है इसका त्रैकालिक कोई एग्जिस्टेंस नहीं। कहने का तात्पर्य ये है ये भूत भविष्यत और वर्तमान का जो बैकग्राउंड है इसमें सुख दुख का कोई त्रैकालिक अस्तित्व नहीं है। आज है तो काल गायब, काल है तो परसों गायब, नहीं है तो आ जाएगा, ऐसा करके सुख दुख जो आपका लिए सुखदायक है वो मेरे लिए दुखदायक है, जो मेरे लिए सुखदायक है आपके लिए दुखदायक है। जो -20 डिग्री टेम्परेचर में रहने वाले आदमी हैं वो वही कंफर्टेबल समझता है, उसको अगर राजस्थान में ले जाओ 45 डिग्री टेम्परेचर, बाप रे बाप, उसका लिए दुखदायक है। वहाँ का आदमी तो बहुत आराम रहता है, और उसको ले जाओ 20 डिग्री मोरी, बाप रे बाप, खाना पीने के मामले में, उठने बैठने हर चीजों में। ये देखो आपका साथ किसी का मिलेगा क्या? आप यही समझते हो ये अच्छा है, आपको सुइटेबल है। अर्थात बद्ध जीव का जो सेंस ऑर्गन एंड माइंड, अपना इंद्रिया एवं मन का जो अनुकूल है उसको सुख मानता है, और प्रतिकूल है तो उसको दुख मानता है। मतलब सुख दुख बोल के कोई त्रैकालिक अस्तित्व नहीं है, एग्जिस्टेंस नहीं है, इसका कोई त्रैकालिक अस्तित्व तो है नहीं। और ये अहंकार जो है ये आत्मा में समा जाएगा, कब? जब संकल्प विकल्प छोड़ दोगे। ये जो मन का काम है संकल्प विकल्प करना, और बुद्धि का काम है डायरेक्टर, वो निर्णय लेता है। ये संकल्प विकल्पात्मक जो विचार है मन करते रहते हैं, इसको अगर छोड़ दो, संकल्प विकल्प धर्म से परे हो जाओ, तो ये जो अहंकार जो है वो नहीं टिकेगा, वो आत्मा में समा जाएगा। सर्व किस्म का जो द्वंद्व सुख दुख है, मान अपमान, वो द्वंद्व जो है, द्वंद्व माने फाइटिंग, कंट्राडिक्शन, ये द्वंद्व जो है पूरा मिटमाट हो जाए, सारे तमाम शांति छा जाएगा। यही एक कारण है जिसके कारण इतना लोग दुखी हो जाता है, सुखी हो जाता है, पाप पुण्य में लग जाता है, तमाम शांत हो जाए। जब द्वंद है, कंट्राडिक्शन जो फाइटिंग है, ये जब समाप्त है, समाप्त हो गया तो अटिकेगा कैसे? द्वंद दूर हो गया तो द्वंद ही तो तुम्हारा मन में अशांति को पैदा करने वाला, बेचैनी जितना है ये तो इसी कारण है, इसका अंदर एक कंट्राडिक्शन है, निश्चय नहीं है। द्वंद ये समस्त मिट जाए तो शांति छा जाएगा। और शरीर रहते हुए तो कर्म तो चलते रहेगा, अभ्यासे ए देहरो किया, भक्ति ठाकुर कह रहे ए देहरो किया अभ्यासे करीबो जीवन यापन लगी, ए देहरो किया अभ्यासे करीबो जीवन यापन लगी। जीवन जीने के लिए ये शरीर का जो क्रियाकर्म, सोना खाना बैठना उठना कुछ भी करे, ए देहरो क्रिया अभ्यासे करीबो, ये अकॉर्डिंग टू माई प्रीवियस अभ्यास हैबिट, लेकिन इसमें कोई लगन नहीं है, इसमें कोई अटैचमेंट नहीं है कि आज छाना का रसा खाए, काल रसगुल्ला खाए, पूरी कचौरी खाए, कुछ नहीं, चलते रहते जो मिला मिला है। श्री बावन गोसाई महाराज का सेवक एक दफे और रोज ही देते, एक दफे भोजन दिया बावन गोसाई में, खा के प्रसाद पाके आचमन पाचमन करके, जब सेवक पाने बैठा और चिल्लाने लगे गुरुजी आप हमको बताए नहीं, क्या बताए?
बोले हमने नमक डालना भूल गया, अपने बताया नहीं खा लिया। बोले हमने तो नमक नहीं खाता और कुछ नहीं खाता, हमने तो प्रसाद पाया, प्रसाद अब बिना नमक ठाकुर जी को दिया, हम भी खा लिया, तो नमक नहीं दिया महसूस नहीं हुआ। समझो क्या बात है, नमक नहीं दिया वो समझा नहीं। एक सुंदर कहानी है बीएच यूनिवर्सिटी, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के एक अध्यापक है वेदांतों का, और वेदांतों का जानकारी है उसका, और वेदांतों पढ़ाते रहते हैं तनख्वाह, और उसका बीबी भी है और थोड़ा सात्विक प्रकृति, और झंडाट कुछ झंझाट नहीं, और मकान जो है घर जो है वो यूनिवर्सिटी का बगल में ही है, आते जाते रहते हैं, भोजन करते रहते हैं टिफिन टाइम में आके, और एक दफे भोजन में बैठा, रोटी सब्जी अपना मुंह में डाला तो बोले थू थू थू, ये क्या बात है, क्या हुआ? बोले नमक नहीं डाला, ई कैसा सब्जी बनाई हैं अपने, अरे यह तो बड़ा भूल रह गया आज, चलो ठीक है नमक हम दे देते हैं अलग से लगा दो, आओ तो बड़बड़ाते रह गया, अरे अलग से नीम देने से कुछ होता, अलग से नून देने से सब्जी ऐसा होगा कुछ, ऐसा खाया जाए कभी, ऐसा करे चिल्ला चिल्ली शुरू कर दी, बहुत चिल्लाया बीबी, जब तक विनती करके अब हो गया भूल क्या करे, अब थोड़ा मिला लो, मिला लेने से होगा क्या ऐसा, तब बीबी बोल पड़ी, अरे इतना वेदांत तो पढ़ाते हो, वेदांतों में आपको रस नहीं मिला, नमक में सब्जी में रस रस मांगते हो, बस इतना निकल गया। जैसे तुलसीदास जी का बीबी कह दी है, इतना आकर्षण है तुम्हारा, राम जी में थोड़ा इतना आकर्षण होता तो भगवान मिल जाता, कब का मिल जाता, बस वही टर्निंग पॉइंट है, निकल गया घर से तुलसीदास जी। ऐसा ही है, ये तो वेदांतों का पंडित है, जब बीबी ऐसा बात उठाई कि इतना दिन से वेदांतों पढ़ाते रहते हो, अब वेदांतों में कोई रस नहीं मिले, और आप रस आप मांगते हो सब्जी में, बस पूरा छूट गया, पूरा छूट गया पसीना, अरे ये तो ठीक बताई, हाय हाय हाय, अरे हम नमक डाल के सब्जी में, अरे ठीक है भूल हो गया क्या किया जाए, तो हम सब्जी में रस आस्वादन वेदांत में नहीं मिला, ठीक बात कहा, हम तो हाय हाय हाय, उसका चक्का घूम गया, चक्कर आ गया पूरा मस्तक का, बीबी ऐसा बता दी उसका एकदम, ये सही बात है। देखो जब तीर्थ महाराज जी कहते थे, कभी कभी आदमी बहुत बार एक ही हरि का था, तीर्थ महाराज जी अपना अनुभव का कहते अनुभव का बातें कहते कहते एक दिन कह दिया, तो देखो एक ही बात पहले शायद बहुत बार सुना, सुने होंगे आप भी, आराम भी सुना है, लेकिन अचानक गुरु जी सा मुख से भक्ति देव माधुकुशी में से एक शब्द ऐसा निकल गया, ना जाने क्यों उस दिन मेरा एकदम धक्का लग गया, अरे बाप, एक ही बात शायद पहले भी बहुत बार बोल, लेकिन आज ये शब्दों गुरु जी ऐसे बोला, ये शब्दों लग के जैसे कि एकदम कमान चल गया, धक्का लग गया, अरे तो असर पड़ा। शब्द ब्रह्म ऐसा चीज है जो हमारा अंदर में जो चैत्य गुरु है, महाराज जी कह रहे हैं ये तो सही बात है, हमने भी देखा एक ही बात बहुत बार सुना, बच जब पहले थे हैं गुरु वर्गों से सुनते थे, कभी कभी एक बात ऐसा धक्का लगा देता तो पूरा जिंदगी एकदम जिंदगी का मोड़ घूम गया, ये स्वाभाविक है। जैसे हमने बहुत दिन पहले एक डेढ़ महीना पहले ये बोला था ना, एक व्यक्ति संसार छोड़ के वाराणसी चला गया, और जाते ही एक साधु का जमात है, वहाँ हरि कथा चल रहा भगवत कथा, और अच्छा खासा एक निम्बार्की साधु या तो रामानुज हमको मालूम नहीं भूल गया, रामानंदी साधु कोई हमको भूल गया याद नहीं, ओ हरि कथा भागवत कथा कह रहे, वो अच्छा खासा साधु, कैरेक्टर अच्छा है, अनुभव भी अच्छा है, ऐसा नहीं कि सब साधु बेकार है, ऐसा नहीं, वो कहते समय वो भी बैठ गया,
बोले चलो इधर रोटी पानी मिलेगा भी, ये जो साधु का जमात है, हरि कथा में बहुत लोग आया, हम भी सुने थोड़ा, और संसार तो छोड़ क्या इधर संसार से आया है वृंदावन में, और वृंदावन में ऐसे ही आया है घूमने, यही वृंदावन में वाराणसी पे, और उधर हरि कथा सुनते महाराज, सुनते सुनते एक शब्द उसका कानों में गया, असार संसार खुलु दुख रूपी भीम कह सुत कश्य धनम कश्य स्नेहवान जलते अनिशम, बस एक शब्द, वो तो आया वाराणसी में, एक शब्द सुना, सुनने के साथ साथ उसका चक्कर आ गया, चक्कर आ गया पूरा। अरे महाराज ठीक तो बात, ये तो सही बात है, तो सही बात है, ये तो संसार असार है, किसके पीछे मैं दौड़ रहा हूं, गोरू गाधा का मापिक हम दौड़ रहा है, हाय हाय, ये तो सही बात है, असार संसार खोलू दुख स्वरूपी विमो कहा सुतः कस्य धनम कस्य स्नेहवान जलति अनिशम। आह कितना सुंदर बातें कह दिया, बोल के उसी दिन जिस दिन ये शब्द कानों में आया उसी दिन से पक्का साधु बन गया, पूरा तमाम संसार छूट गया, तमाम संसार उसका दिल से छूट गया। तो तीर्थ महाराज कहते ऐसा होता है कभी, इसमें एक राज है, रहस्य है, वो रहस्य ऐसा है, वो ऐसा है कि अंदर में जो चैत्य गुरु बैठा हुआ है, अंदर में चैत्य गुरु बैठा हुआ है, और चैत्य गुरु कभी प्रसन्न हो गया, चैत्य गुरु का अनुमोदन कृपा हो गया, तो जो बात पहले सुना अभी चैत्य गुरु का कृपा हो, चैत्य गुरु छट से एक तो स्पार्किंग, जैसे आँख का स्पार्किंग होता है ना, ये इनफ्लेमेबल ऑब्जेक्ट में ये स्पार्किंग काफी है, मोर देन सफिशियंट, पूरा आँख जला के खाक कर दे, ऐसा हो गया। आत्मा तो ज्ञानमय वस्तु है ही है, और अंदर में अगर कभी कृपा बन गया चैत्य गुरु का, वो तो समझा दे, जैसे चैतन्य महाप्रभु कह रहा था ना, गुरु आत्मा अंतर जामी रूपे सिखाई आपने, मेरा जिंदगी में ऐसा बहुत हुआ, एक बार नहीं, एक दफे कोई शास्त्रों का कोई अर्थ तो समझ में नहीं आया, पहले का बात, पहले का जब घर में रहते हुए रात को 12 बजे बैठ के शास्त्रों का एक विचार कर रहा, एक ये समझ में नहीं आ रहा, ये कैसे हो सकता, अपने आप कोई नहीं है घर में, अकेला मैं हूं, अपना अनुभव के बातें कह रहा हूं, चिंता करते करते इतना तन्मय हो गया, अचानक ना जाने कौन कानों का सामने उसका उत्तर दे, बूम ऐसा करके आवाज आया और उसका उत्तर सुन लिया, अरे हम तो घबरा गया, अरे कौन बोला, कोई नहीं है, लेकिन कानों में आया, हैरान हो गया मैं, तो मैंने शत्रों का बात सही है, मेरा संशय हो रहा था, इसका उत्तर मिल गया, हाय हाय कौन उत्तर देखे गया, कोई दिखाई नहीं पड़ रहा है, कोई कानों में छट से कोई शब्द आया, और कोई नहीं है, छोटा सा घर है, कोई नहीं, अकेला मैं हूं, ऐसा करके देखो विचार किया जाए तो तमाम ये जो गीता का जो ध्यान है ये एक किस्म का मेडिटेशन, गीता को ऊपर ऊपर पढ़ना वो तो अलग बात है, लेकिन इसका अंदर में डुबकी लगाना, इसका अंदर में डुबकी लगाओ और देखो अंदर में समुन्दर को रत्नाकर, समुन्दर का दूसरा नाम है रत्नाकर, क्यों, समुन्दर का अंदर में नीचे जितना नीचे जाओगे, जितना नीचे जाओगे, जितना नीचे जब डुबकी लगाओ मैं नीचे में जाके देखोगे हीरा जवरत सब है, हीरा मोती सब पत्थर मिलता है, ऊपर रहोगे तो लहर लहर, अब संसार में फंसे रहोगे तो लहर लहर ऐस बेचैनी, अब जितना डुबकी लगाओगे, डुबकी लगाने के बाद देखोगे हाय हाय इसका अंदर में इतना संपद है, हम तो जाना नहीं, पहले ऊपर लहर ही देखा, हाँ समुन्द्र के इसलिए रत्नाकर बोला जाता है, इसीलिए इसका नाम पड़ गया हमारा ये गीता कथा का गीता ध्यान, इसमें ध्यान जमाओ
और बाकी ठाकुर जी का कृपा से आप लोगों का आशीर्वाद से अगर आगे चले कथा, जब कथा का समय पता कर लेना इंटरनेट से, हो सके समय समय में आए, चेष्टा जरूर करूं अपना वादा को निभाने का, आपका आदेश का पालन करने का, समय समय में शुरू कर देंगे। नायम जनो मे सुख दुख हेतु न देवतात्मा गृह कर्म काला मनः परम कारणम आमनन्ति संसार चक्रम परिवर्तयेत् यद्। नायम जनो मे सुख दुख हेतु न देवतात्मा ग्रह कर्म काला मनः परम कारणम आमनन्ति संसार चक्रम परिवर्तयेत् यत्। वांछकल्पदुर्वश्च के पासिंदु विवच पतितानं पावने भो वैष्णवेभ्यो नमो नमः।